एलजी का विंडो एसी है ये, डेल्टन का, आप देख सकते हो। और लगभग 20 साल पुराना एसी है ये। और इसको 2 दिन हो गए इसी तरीके से आवाज़ करते हुए, आपने आवाज़ सुनी ली है, आप देख सकते हो। और इसका ब्लोवर टूटा हुआ था, इसीलिए आवाज़ इस कर रहा एसी को था। हमने आउटर में से नहीं निकाला है क्योंकि इसकी हीटिंग कॉइल एकदम फ्री हो रखी है, गल रही है पूरी। और हम निकालते तो गैस का चक्कर पड़ सकता था, इसीलिए हमने इसको आधा खिसकाया बाहर और ब्लोवर को निकाल लिया। सेम उसी तरीके से हमने ब्लोवर को फिट कर दिया, आप देख सकते हो। ब्लोवर को अच्छे से फिट करने के बाद में इसकी रिंग को भी लगा लेंगे, जो फ्रंट पे रिंग होती है ब्लोवर क्लिप के। को अच्छे से फिट करने के बाद में अब हम रिंग को लगा लेंगे। ये ब्लैक कलर की रिंग है, आप देख सकते हो। इसमें कोई स्क्रू वगैरह नहीं है, सिर्फ लॉक होते हैं और ये आसानी से फंस जाती है। उसके बाद में हमने चला करके इसमें देखा, हल्की सी आवाज़ थी, हमें लगा शायद ब्लोवर की आवाज़ है, तो वो ब्लोवर की नहीं थी, साइड में जो ग्लास लगा हुआ है विंडो का उसकी आवाज़ थी। बाद में हमने उसमें इंसुलेशन लगा दी, एकदम परफेक्ट काम कर रहा है, आप देख सकते हो।